बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है उस्मान और अभी आप ग्लोरी आर्किटेक्ट के प्लेटफॉर्म पे मौजूद हैं। इस पर आपके पास 3 मरले का प्लाट है, 4 मरले का प्लाट है, 5, 6, 7, 8, 9, 10। तो आपके लिए नक्शा बनवाना ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि छोटे प्लाट में काम करना ज़्यादा मुश्किल होता है और लिविंग रिक्वायरमेंट्स को पूरा करना ज़्यादा मुश्किल होता है। अब अगर एक बंदे का 3 या 4 या 5 मरले का प्लाट है तो उसने भी बेडरूम बनाना है। बेडरूम होना चाहिए, उसके एक मिनिमम स्पेक्ट है, मसलन 11 या 10 या 11 या 12 का आपका बेडरूम होना चाहिए। इससे छोटा आपका बेडरूम नहीं होना चाहिए। किचन की भी चौड़ाई कम से कम 6 से 7 फुट होनी चाहिए, बाकी लेंथ में 8, 9, 10 फुट तक जा सकती है। टीवी लॉन्च भी आपका 12 से 14 का साइज़ का होना चाहिए। इसी तरह 11, 12, 12, 14 का आपका लिविंग होना चाहिए। अब इसमें अगर आप छोटी गाड़ी खड़ी करते हैं, मेरा सबसे पहले मशवरा तो ये है कि जो लोग छोटे प्लाट हैं, जिन लोगों के पास 3 मरले, 4 मरले या 5 मरले का प्लाट है, तो वो अपनी गैराज में गाड़ी नहीं खड़ी करें क्योंकि छोटी गाड़ी के लिए भी कम से कम 10 से 15 फुट की स्पेस रिक्वायर्ड होती है, जिसमें आपकी कल्टस, कैरी और मैरान वगैरह इजीली खड़ी हो सकती है। अब इन छोटे प्लॉट्स के अंदर बड़ी गाड़ी तो बिल्कुल भी नहीं खड़ी हो सकती। अगर आप बड़ी गाड़ी खड़ी करते हैं तो आपको लिविंग में से अपनी जगह देनी पड़ती है क्योंकि इसमें कम से कम आपको 17 फुट के कार पहुँच में, जिसमें आपकी XLI, GLI और ये बड़ी गाड़ियाँ हैं जिनमें आप कम से कम आपको 10 से 17 फुट की स्पेस रिक्वायर्ड हो। इसी तरह अगर हम बाथरूम की बात करें तो बाथरूम की चौड़ाई कम से कम भी आपके पास 5 से 6 या 7 फुट की होनी चाहिए क्योंकि इसके अंदर एक WC वाश बेसन और बाथ की जगह प्रॉपर होनी चाहिए। ये नहीं है कि बाथरूम छोटा है, बेडरूम बड़ा है, या बेडरूम छोटा है या बाथरूम बड़ा है, तो इसमें डिवीज़न होनी चाहिए। जब तक आप नक्शा नहीं बनवाते तो आपको प्रॉपर मेजरमेंट नहीं मिलती क्योंकि एक एक इंच को सेव करके आपकी सारी लिविंग को पूरा किया जाता है। जिसमें ड्राइंग रूम अगर आप बनाते हैं तो प्रॉपर ड्राइंग रूम होना चाहिए, जिसमें आपके पास कम से कम 7 सीटर की स्पेस होनी चाहिए। इसी तरह अगर आप टीवी लाउंज बनाते हैं तो उसकी थोड़ी सी स्पेशियस किस्म की स्पेस होनी चाहिए ताकि वहाँ पे गैदरिंग होती है तो 8-10 बंदे वहाँ पे इजीली बैठ सके। बेडरूम अगर आप बनाते हैं उसमें जो 11-12 का मैं आपको साइज़ बता रहा हूँ, इसमें आपका किंग साइज़ का बेड आना चाहिए जो कि 7 बाई 7 का। जिसका हम स्टेयर की बात करते हैं घर के अंदर तो सबसे मेन रोल स्टेयर का होता है और इसको बनाना भी ज़्यादा मुश्किल होता है। अब स्टेयर पे मैं आपको कॉन्सेप्ट बता देता हूँ कि इसमें हाइट और विड्थ दोनों को शामिल किया जाता है। जिसके ऊपर हम पाँव रखते हैं उसको हम ट्रेड कहते हैं। उसकी 10 इंच की हम स्ट्रक्चर में स्पैन रखते हैं, जिसके ऊपर मार्बल ग्रेनाइट अगर आप रखते हैं तो 1 फुट का वो आ जाता है और उसके ऊपर आपका इजीली पाँव आ जाता है। जबकि इसकी जो हाइट है स्टैंडर्ड वो 7 इंच की है। अगर आप 7 इंच के साथ काम करते हैं तो 10 फुट हाइट है, तो 10 फुट हाइट के अंदर आपके 18 स्टेप्स बनने हैं जो कि 7 इंच के राइज़र के साथ हैं। अगर आप यही राइज़र कम कर देते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आप 1 इंच भी काम करते हैं, 6 इंच का राइज़र रखते हैं तो 2 स्टेप आपके बढ़ जाते हैं जो 18 से 20 चले जाते हैं। अगर आप यही हाइट 10 से 11 फुट ले जाते हैं तो यही स्टेप्स आपके 20 से बढ़ के 22 चले जाएंगे। अब आपने 4 स्टेप का इजाफा कर दिया जिसकी कोई ज़रूरत नहीं थी। इसमें एक रीज़न क्या थी कि आपने घर की हाइट जो छत है वो 11 फुट पे ले गए। अगर आप 10 पे रखते तो उसमें आपकी जगह भी सेव हो जाती है और उसके अंदर आपकी मनी भी सेव होती है। मसलन 4 स्टेप्स के ऊपर आपका अगर मार्बल ग्रेनाइट लगता है तो उसके भी पैसे आपके बचते हैं और आपकी स्पेस भी बचती है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो आपको नक्शे के अंदर ही मिलती हैं, बगैर नक्शे के आपको ये नहीं मिलेंगी। इसी तरह जब हम वेंटिलेशन की बात करते हैं तो प्रॉपर आपके घर के अंदर एयर वेंटिलेशन आनी चाहिए, लाइट्स आनी चाहिए, जैसे कि किचन का एग्जॉस्ट प्रॉपर होना चाहिए, बाथरूम का प्रॉपर एग्जॉस्ट होना चाहिए। अब लोग क्या करते हैं कि आप रूम ज़्यादा बनाने की वजह से बंद कर देते हैं, उसका बहुत ज़्यादा नुकसान है कि अगर आपके पास एयर वेंटिलेशन नहीं है, लाइट नहीं है, तो वो घर बिल्कुल बंद है, उसका कोई फ़ायदा नहीं है। वहाँ पे आप रहें या ना रहें एक ही चीज़ बराबर है क्योंकि आपको वहाँ पे गर्मियों में भी मसला होगा, सर्दियों में भी मसला होगा। फिर अगर वहाँ पे वेंटिलेशन है या एग्जॉस्ट, अगर बाथरूम के एग्जॉस्ट नहीं है तो पूरे घर में स्मेल आएगी, वो एक घर नहीं रहेगा। तो किचन की भी स्मेल आएगी, जो गंदे पानी की स्मेल है वो भी आएगी। तो ये बहुत बड़ा मसला है कि आपको वेंटिलेशन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और वेंटिलेशन के लिए हमें जगह देनी पड़ती है जो कि प्लाट के अंदर से ही देनी पड़ती है। अब वो कितनी देनी होती है उसकी एक स्पेसिफिकेशन होती है। अब ऐसा नहीं है कि लोग वेंटिलेशन भी अपनी मर्ज़ी से दे दें। वेंटिलेशन जिस जगह भी दी जाती है उसको OTS कहते हैं, ओपन टू स्काई वो एरिया होता है। अगर आप वो रखते हैं तो वो कम से कम इतना होना चाहिए कि वहाँ से हवा, रोशनी ईज़िली आ सके और उस जगह पे आप जाके सर्विसेज को मेंटेन कर सकें, वहाँ पे सफाई कर सकें और वहाँ पे अगर कोई ब्लॉकेज होती है तो वो आप उसको क्लियर कर सकें। अगर आपके पास प्लॉट फॉर एग्जांपल 5 मरले से बड़ा है, 6 मरले है, 7 मरले
है, 8 है, 10 है, तो आपकी अगर लिविंग रिक्वायरमेंट ज़्यादा नहीं है तो आप अपने कवर्ड एरिया को कम रखें। और इसके ऊपर जो मेन और इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है कवर्ड एरिया। आप अगर घर की लागत का अंदाज़ा लगाना चाहते हैं तो आपको उसका कवर्ड एरिया मालूम होना चाहिए, क्योंकि आपके कवर्ड एरिया के साथ प्राइसेस को मल्टीप्लाई किया जाएगा तो आपके घर की लागत आएगी। अगर कवर्ड एरिया ज़्यादा है तो आपकी प्राइसेस भी बढ़ जाएंगी, घर की कंस्ट्रक्शन कास्ट भी बढ़ जाएगी। अगर आपके पास 5 मरले से ऊपर प्लाट है, 6 है, 7 है, 8 है, तो आप उसको मैक्सिमम कवर्ड एरिया पे ना लेके जाएं। उसके अंदर आप ओपन एरिया रखें, उसमें आप फ्रंट लॉन रखें। एक तो ये होगा कि आपकी बचत होगी, और दूसरा ये है कि आपको लॉन मिलेगा, उसमें फूल पौधे लगाएं। फूल पौधों से घर के अंदर जान आती है। अब ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुल ही कंक्रीट के साथ पूरे का पूरा अपना घर बना लें और वो एक कंक्रीट का ही बस सामान रह जाएगा, बाकी उसमें कोई आपको लाइफ नहीं नज़र आएगी। अगर आप ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर को फॉलो करते हैं, जिसमें आप फूल पौधे दरख्त का इस्तेमाल करते हैं, तो वो आपकी लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। उससे एक तो आपके घर के अंदर जान आएगी, दूसरा ये है कि वहाँ पे उसमें खूबसूरती में इजाफा होगा। तो इस चीज़ का भी आप, इसके अलावा वॉल्स पे जब हम बात करें तो वॉल्स में भी आप अपना पैसा सेव कर सकते हैं। अब जो घर का स्ट्रक्चर होता है वो लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर होता है। हर जगह पे 9 इंच की दीवार इस्तेमाल नहीं की जाती, किसी जगह पे 4 इंच की दीवार को इस्तेमाल किया जाता है। 9 इंच की दीवार में डबल ईंट लगती है, जबकि 4 इंच की दीवार के अंदर सिंगल ईंट का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप ऊपर नीचे हर जगह पे 9 इंच की दीवारें लगा देंगे तो ये आपकी कास्ट को भी बढ़ा देगा, जिससे आपको कोई फ़ायदा नहीं है। अब 4 इंच की दीवार कहाँ पे लगानी है, उसको पार्टीशन वाल कहते हैं, उसके ऊपर लोड नहीं आ रहा, तो इस चीज़ का आपको अंदाज़ा नहीं होगा। इस चीज़ का अंदाज़ा किसको होगा? जो आपका नक्शा बना रहा है वही आपको बता सकेगा। अच्छा, यहाँ पे ये मैं एक चीज़ बताता चलूँ कि आप अगर नक्शा बेशक मुझसे ना बनवाएं, मैं यहाँ पे इस वीडियो में ये नहीं कह रहा कि आप नक्शा मुझसे ही बनवाएं, लेकिन आप नक्शा बनवाएं ज़रूर। नक्शा आप कहाँ से बनवाएं? अपने लोकल किसी आर्किटेक्ट से बनवा लें, कोई आपके करीब तरीब बंदा है उससे बनवा लें। ये सारे के सारे फ़ायदे जब तक आप नक्शा नहीं बनवाएंगे आपको नहीं पता चलेंगे, क्योंकि बग़ैर नक्शे के अगर आप काम करवाते हैं घर का, तो कॉन्ट्रैक्टर आपकी मर्ज़ी से काम तो नहीं करेगा, वो तो अपनी मर्ज़ी से काम कर लेगा। उसको पास अगर कोई मटेरियल नहीं है जिसके ऊपर उसने काम करना है, तो उसने तो बेजा चीज़ें डाल देनी है। अब स्टील की अगर हम बात करते हैं, ज़्यादा स्टील डालने से घर मजबूत नहीं होता। अगर आपके पास नक्शा नहीं है और उसने स्टील ज़्यादा डाल दी है, तो आपको पता है कि 2.25 लाख के करीब आप 2021 चल रहा है, इसमें 1 टन के सरिये की प्राइस है, और 1 टन या 2 टन भी अगर आपके घर में ज़्यादा लग गया तो समझ लें कि 2 से 4 लाख रुपए का आपका नुकसान यहाँ पे हो जाएगा। इसी तरह आप बुनियाद के अंदर से पैसा सेव कर सकते हैं कि बुनियाद कितनी डीप जानी चाहिए, कितनी चौड़ी जानी चाहिए, ये भी आपको आर्किटेक्ट और इंजीनियर ही बताएंगे। लोड के हिसाब से डिज़ाइन होती है। ये नहीं है कि तीन मरले का घर है तो 5 मरले की घर की बुनियाद हो जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। अब 9 इंच की दीवार के नीचे कौन सी बुनियाद आएगी, 4 इंच के नीचे कौन सी बुनियाद आ जाएगी, उसकी खुदाई कितनी है, उसकी चौड़ाई और डेप्थ कितनी रखी जाएगी। अगर आप ज़्यादा डेप्थ रख देते हैं उससे फ़ायदा नहीं होगा, उससे नुकसान ही होगा। अपनी बुनियाद से पैसा सेव कर सकते हैं और दीवारों से भी पैसा बचा सकते हैं। जब हम बात करते हैं दरवाज़ों की, अब दरवाज़ों के भी स्टैंडर्ड होते हैं। मेन डोर आप 4 फुट का रखें, एक बहुत बड़ा डोर होता है जिसके अंदर से बेड, आपके टेबल और सोफ़े वगैरह इजीली वहाँ से अंदर आ जा सकते हैं। और जो बेडरूम है उनके साइज़ेस 3.5 फुट के डोर के होते हैं, जबकि टॉयलेट के डोर के साइज़ 2.5 फीट होते हैं और किचन और स्टोर वगैरह के 3 फुट के होते हैं। इसके अलावा आप इन साइज़ेस से अगर बढ़ाते हैं तो उससे फ़ायदा आपको बिल्कुल भी नहीं होने वाला, क्योंकि 3.5 फुट का स्टैंडर्ड है, उसके अंदर से हर चीज़ आपकी बेडरूम की जा सकती है। अगर आप ज़्यादा बढ़ाते हैं तो आप अपना नुकसान कर रहे हैं, आप अपने घर के ऊपर बोझ डाल रहे हैं। किस चीज़ का? पैसों का। पैसे आप ज़्यादा लगा रहे हैं, उससे आपको फ़ायदा कुछ भी नहीं है। तो इन साइज़ेस, इन स्टैंडर्ड को अगर आप फॉलो करते हैं तो आपका पैसा बचेगा। डोर से पैसा बचाएं, विंडो से पैसा बचाएं, फर्श से पैसा बचाएं। बाथरूम की अगर मैंने आपको एक बात बताई है, जैसे 5 बाई 6 का बाथरूम है, अगर आप बड़ा बाथरूम बना लेते हैं तो उसमें क्या है कि बाथरूम में चारों तरफ टाइल लगती है। तो चारों तरफ जब आप टाइल लगाएंगे तो ज़ाहिर सी बात है वो पैसे दे के तो टाइल लेके आएंगे ना, टाइल से पैसे बचेंगे आपके। तो ये सारी चीज़ें छोटी छोटी मिला के तो आपके पूरे घर की बचत होती है। तो जब इन चीज़ों को आप मिलाएंगे तो आपके बहुत ज़्यादा पैसे बचेंगे। अगर आप बग़ैर नक्शे पे काम शुरू करा देंगे और अंदाज़े पे काम कराएंगे तो उसमें आप किसी चीज़ का हिसाब किताब लगा ही नहीं सकते कि आपने बुनियाद से लेके छत तक किस चीज़ का काम करना है। आप इलेक्ट्रिक का काम करवाएं। इलेक्ट्रिक में आप काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं कि अब उसकी ज़रूरत है फ्यूचर में, वो प्लानिंग आप करवा लें। जैसे CCTVs की हैं, AC की हैं, मतलब आप उसकी
उसकी इनिशियल जो वायरिंग है या उसकी जो पाइपिंग है वो लाजमी करवा लें, ताकि वो प्लस्तर के अंदर काम हो जाए। फ्यूचर में अगर आप वहाँ पे कोई भी चीज़ इंस्टॉल करवाते हैं तो इजीली उसका एक्सेस हो, पॉइंट हो और वहाँ पे लगा दिया जाए। ये नहीं है कि अब आप बाद में लगाएंगे तो फिर तोड़ फोड़ करेंगे, घर का ये नुकसान करेंगे, फिर पैसे का ज़या करेंगे और उसके ऊपर मज़ीद ख़र्चा करेंगे। तो इस चीज़ से भी आप बचें। हम बात करते हैं प्लम्बिंग की। तो प्लम्बिंग का अगर आपके पास डिज़ाइन नहीं है तो फिर अंदाजे पे बात आ जाएगी। अगर आपके पास डिज़ाइन है तो देखें, अब दो तरह की घर के अंदर लाइनें यूज़ होती हैं। अब एक स्टॉर्म वाटर है, एक सीवरेज का है, उन दोनों को अलग अलग रखें, क्योंकि जिस जगह पे सीवरेज है वहाँ पे पी ट्रैप का इस्तेमाल किया जाता है। अब पी ट्रैप से फ़ायदा ये होता है कि उसकी स्मेल बैक नहीं आती, तो गंदे पानी की स्मेल पूरे घर में नहीं आएगी। अगर बाहर उसका एक ही पाइप रखते हैं किचन का और वाशरूम का, आपका बाहर जाके मेन हॉल में एक हो रहा है, तो फिर क्या होगा कि किचन के रास्ते से स्मेल वापस आएगी और पूरे घर में ये स्मेल ही स्मेल आपको मिलेगी। इसके अलावा इसका कोई हल नहीं है कि आप इसकी अलग अलग पाइपिंग कराएं। इसके आप ड्रेनेज के पाइप आपको प्रॉपर मिलेंगे और आप छत की आपकी जो पाइपिंग है वो छत की जो रूफ़ की ड्रेनेज है उसको आप 2 से 3 हिस्सों में डिवाइड करके उसकी ड्रेन करें। अगर एक खुदा न खास्ता ब्लॉक हो जाती है तो आपके पास दूसरी या तीसरी ऑप्शन मौजूद होनी चाहिए, क्योंकि छत एक बहुत बड़ा एरिया है, वहाँ पे पानी बारिश का ज़्यादा होता है, तो उसके लिए ज़रूरी है कि 2 या 3 ऑप्शन आपके पास होने चाहिए। तो प्रॉपर घर के अंदर जो किचन है, बाथरूम है, उसके ऊपर स्लोप मेनटेन करें ताकि पानी आपका ड्रेन की तरफ जाए, ना कि आपका रूम की तरफ वापस आए। के फ्रंट की बात करते हैं तो जब आप नक्शा बनवाएंगे, डिज़ाइन करवाएंगे तो डेफिनेटली आपको घर का फ्रंट भी मिलेगा, क्योंकि जो घर की बाहर से दिखने वाली चीज़ है वो घर का एक्सटीरियर है, घर का बाहर का व्यू है। और अगर आप मुझसे पूछें तो मैं आपको ये बताऊं कि मैं घर के बाहर के ऊपर हमेशा 25% बंदे का ख़र्चा करवाता हूं, लेकिन लुक उसकी 100% होती है। मसलन लाख में से आपका 25,000 रुपये लगेगा, लेकिन उसकी जो वर्थ होगी वो 1 लाख के बराबर होगी। अब डिज़ाइन किए हुए घर में और बग़ैर डिज़ाइन किए हुए घर में क्या फ़र्क होता है? जब आप मार्केट में इसकी वैल्यू लगवाते हैं तो जो डिज़ाइन किया गया घर होता है तो उसके ऊपर आपको कम से कम 8 से 10 लाख रुपए का फ़ायदा होता है, क्योंकि जो बग़ैर डिज़ाइन के घर होता है उसमें यही चीज़ें जो मैंने आपको एक्सप्लेन की हैं वो नहीं होती, जिसकी वजह से उसके अंदर ड्रॉबैक्स होते हैं और उसकी लुक भी इतनी अच्छी नहीं होती है, उसके ऊपर ख़र्चा भी ज़्यादा होया होता है। अब अगर आप डिज़ाइन करवाते हैं तो ख़र्चा भी आपका कम होगा, उसकी वर्थ भी बढ़ेगी। तो यकीनन मेरी ये वीडियो आपको समझ आ रही होगी, आपको एक 5 मरले के घर में कम से कम 8 से 10 लाख रुपए की बचत होने वाली है अगर आप इन बातों पे अमल करते हैं। बाकी कंस्ट्रक्शन के दौरान भी काफ़ी ऐसी और टिप्स होती हैं जिसके ऊपर हम अमल नहीं करते ड्यूरिंग कंस्ट्रक्शन, तो जब तक मेरे पास कोई टेक्निकल मवाद नहीं है तो मैं उसको कैसे जानूँगा? क्योंकि हर बंदा जो घर बनाता है अपनी लाइफ में पहली दफ़ा घर बना रहा होता है, उसको कोई एक्सपीरियंस नहीं होता, तो उसको चाहिए कि थोड़े से पैसे इंजीनियर आर्किटेक्ट पे लगा के अपने घर के अंदर ज़्यादा पैसों को बचाए और वहाँ पे बचत करे। छोटी छोटी चीज़ों में उसको बचत होगी, घर की वैल्यू बढ़ेगी, फ्यूचर में उसको प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी। ये सारे के सारे जब तक आप डिज़ाइन नहीं करवाएंगे उस वक्त तक आपको फ़ायदा नहीं होगा। मेरी दूसरी वीडियो आ रही है वो प्लॉट साइज़ के ऊपर है कि प्लॉट का साइज़ कौन सा होना चाहिए, उसकी चौड़ाई कितनी होनी चाहिए, मिनिमम उसकी चौड़ाई कितनी होनी चाहिए, मैक्सिमम उसकी डेप्थ कितनी होनी चाहिए। तो वो वीडियो आपने लाजमी देखनी है। तो मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक लाजमी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो और मैं मज़ीद अगर अच्छी अच्छी वीडियोज़ मेरे पास बनती हैं तो मैं आपके लिए ज़रूर पेश करूँगा। तो अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।